इनकी कमर की दर्द चल के इनकी टांग में आती है और हमने इनकी एमआरआई देखी है तो उसके अंदर इनकी L4-5 के अंदर डिस्क स्लिप है। ये वाली टांग छोटी है, ये वाली बड़ी है। और ये हिप की कमर के दर्द में कुछ फ़र्क है। अस्सलाम वालेकुम जी, ये जो हमारे पास पेशेंट है इनका नाम है सैयद आमिर हुसैन साहब। इनकी कंप्लेन ये है कि इनकी कमर की दर्द चल के इनकी टांग में आती है और हमने इनकी एमआरआई देखी है तो उसके अंदर इनकी L4-5 के अंदर डिस्क स्लिप है जिसकी वजह से नस दब रही है और ये टांग में दर्द आ रही है। इनको हम अभी कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे ताकि ये नस के ऊपर दबाव कम हो और इनकी दर्द में बेहतरी है। शाह जी उल्टा लेटेंगे ज़रा पेट के बल। शाह जी इस तरह आप उल्टे लेटे हैं ना, हल्का सा हमारे लेग लेंथ में थोड़ा सा फ़र्क है। ये वाली टांग ये वाली टांग छोटी है राइट वाली, लेफ्ट वाली थोड़ी सी इम्बैलेंस है। अगर इस तरह देखें तो वो वाज़िया नज़र आ रहा है। ये वाली टांग छोटी है, ये वाली बड़ी है। और ये हिप की टाइटनेस की वजह से होती है। अल्लाह पाक ने दोनों बराबर बनाई है। ये हिप एक टाइट होता है जिसकी वजह से ये वाली टांग छोटी हो जाती है, एक बड़ी हो जाती है, इम्बैलेंस आ जाता है। बिल्कुल ना ले बिल्कुल ठीक है। जी जनाब शाह साहब, किसी जगह दर्द तो बड़ी तो नहीं? थोड़ा सा ज़रा चल के देखें क्या पोजीशन जा रही है। कमर की दर्द, मिड बैक पेन, बाकी सारे मामला कैसे जा रहे हैं? कमर के दर्द में कुछ फ़र्क है? बेहतर है, ठीक है। चलें जी बैठेंगे।